तो दसमो जीने की कला जेनुअ स्वाध्याय सोल्यूशन पहलू निम्न लिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए पहलू मनुष्य जीवन को किस काम में लाया जाना चाहिए तो हंसी खुशी में बिताने बीजू आदमी ज्यादा धार्मिक फिलासफर और सदाचारी लगता है ऐसा लोग कब समझते हैं जब वह बुझे दिल हो त्रिजु लेखक के मतानुसार जीवन की समस्याओं को किस प्रजा ने ठीक से समझा था चीनी प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहलू जीवन की सबसे बड़ी गुत्थी कैसे सुलझाई जाए, जाए तो हसी खुशी से जीवन जीकर जीवन की सबसे बड़ी गुत्थी को सुलझाया जा सकता है जीवन की समस्या को किसने ठीक समझा था तो चीनियों ने जीवन की समस्या को ठीक से समझा था दुनिया में सबसे बड़ा बुद्धिमान कौन है जो सबसे ज्यादा खुश रहता है वह दुनिया में सबसे बड़ा बुद्धिमान है निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए कला क्या है तो जीवन का उद्देश्य आनंद प्राप्त करना है इसके लिए प्रसन्न रहना बहुत जरूरी है खिले हुए सुंदर फूल बहते हुए झरने गाते हुए पंछी पेड़ों का नृत्य टिमटिमाते तारा तारे चांद के हस्ते चेहरे और चमकते सूरज आदि को देखकर हम प्रसन्न होते हैं प्रसन्न रहने के लिए इनका अवलोकन करना चाहिए खुश रहना केवल एक एक जरूरत नहीं, यह नैतिक उत्तरदायित्व भी है कैसे तो मनुष्य के व्यक्तिगत जीवन का प्रभाव उस तक ही सीमित नहीं रहता वह दूसरों पर भी पड़ता है सुख दुख की छूत दूसरों को भी लगती है हम उदास रहेंगे તો હવે દુસરે ભી ઉદાસ હોંગે હમ ખુશ રહેંગે તો હવે દેખ કરો ખુશ હોંગે ખુશ રહેના કેવલ એક જરૂરત નહીં ય એક નૈતિક ઉત્તરદાયિત્વ દાયિત્વ ભી હૈ વિદ્યાર્થી મિત્રો તમારે ધોરણ દસ ગણિત અને વિજ્ઞાન સંપૂર્ણ અભ્યાસક્રમ ના વિડીયો જોવા હોય બરાબર કોઈ પણ જાહેરાત વચ્ચે ના આવે એવા અને બધાના સ્વાધ્યાય વાંચવા માટેનું મટીયલ જોતું હોય પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપર સેટ

हम खुद खुश होकर दूसरों को खुश करते हैं और दूसरों को खुश देखकर खुद खुश होने लगते हैं। लेकिन जब हमारे चारों तरफ उदास चेहरे जमा हो जाए तब हमारी अपनी खुशी हमें खुश नहीं कर सकती चौथो निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तार उत्तर लिखे पहलू आदमी का जीवन उसकी अपनी व्यक्तिगत जायदाद क्यों नहीं है तो हमारा जीवन एक शीशा घर है हम जो भी करते हैं उसका प्रतिबिंब एक ही समय में सैकड़ों लोगों पर पड़ता है हर आदमी पूर्ण संग्रह का अंश है है वह जो कुछ अपने लिए करता है, उसमें दूसरों का भाग होता है दूसरे लोग जो कुछ करते हैं उससे वह प्रभावित होता है इसलिए आदमी का जीवन उसकी अपनी व्यक्तिगत जायदाद नहीं है बीजू हम बुझे हुए दिल और सूखे हुए चेहरे के साथ कहां स्थान नहीं प्राप्त कर सकते तो बुझे हुए दुल, दिल और सुखे हुए चेहरे धर्म फिलासफी और सदाचार के प्रतीक माने जाते हैं। जिस चित्र में सूरज का चमकता हुआ मस्तक चांद का हंसता हुआ चेहरा तारों की झील मिलाती हुई का नृत्य पंछियों का संगीत बहते हुए पानी की तरंगे तथा खिलते हुए फूलों की बहारे अपनी शोभा दिखा रही हो वहां हम बुझे हुए दिल और सूखे हुए चेहरों के साथ स्थान नहीं प्राप्त कर सकते प्रश्न पांच निम्नलिखित शब्दों के कर्तुवाचक संज्ञा बनाइए कला कलाकार नीति नीतिज्ञ बात बातुनी दिल दिलदार सदाचार सदाचारी संगीत संगीतकार नृत्य नर्तक विशेषण बनाइए संसार सांसारिक विश्वास विश्वसनीय प्रतिबिंब प्रतिबिंबित प्रकृति प्राकृतिक સમય સામયિક અંશ આંશિક સરસ મજાનું જે સ્વાધ્યાય છે એ સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન અહીં પૂર્ણ થાય છે તો એની પીડીએફ છે એ તમારે જોતી હોય તો ક્યાંથી મળી જશે વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી મળી જશે તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ચોક્કસથી જાણ કરો चेनल में नवा हो तो चेनल सब्सक्राइब करो त्या सुधी राखी अस्तु जय हिंद जय जै भारत